ଆଜି ମୁଁ ଯାଉଛି ଗୋଟେ ଗାଡି ଦେଖିବା ପାଇଁ, ମୋର ଗୋଟେ ଅଫିସ କଲିଗ ଜୁନିୟର ପିଲାଟେ, ସେ ଆସିଛି ଗାଡି କିଣିବ ବୋଲି। ସୋ ସି ଅଲରେଡି ଗାଡିଟା ଫିକ୍ସ କରିସାରିଛି, ହି ହାଜ୍ ଅଲରେଡି ସିଲେକ୍ଟେଡ୍ ଏସୟୁଭି ଆକ୍ଚୁଆଲି। ସେ ଗାଡ଼ିଟାକୁ ମୁଁ ଦେଖିବାକୁ ଯାଉଛି, ମୋର ଆଜି ପେମେଣ୍ଟର ପ୍ଲାନିଂ ଅଛି, ତ ମୁଁ ଦେଖିବି ଯେ ଗୋଟେ ଗାଡ଼ିଟା କ'ଣ ଦେଖିବାକୁ ସେ ଗାଡ଼ିଟା। ସେ ନିଶାନ ଏକ୍ସଟ୍ରା କାଷ୍ଟ ମାଇ କଲିଗ ଟୋଲ୍ଡ, ତ ୱି ଆର୍ ଗୋଇଂ ଟୁ ଚେକ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଭେହିକିଲ୍ ଆଉ ଦେଖିବା ଇଫ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଟ୍ରାଞ୍ଜାକ୍ସନ୍ ହ୍ୟାପେନ୍ସ ଟୁଡେ। କାହିଁକିନା ଏତେ ଗୋଟେ ଏମାଉଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଦିନରେ ହେବ କି ନାହିଁ ମୁଁ ବି ସିଓର ନାହିଁ, ଇଟ୍ ଇଜ୍ ଟୁ ଲେଟ୍ ନା, ଅଲମୋଷ୍ଟ 2:00 PM ହେଇଗଲାଣି ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ଟାଇମ୍। ମୁଁ ଯାଉଛି ସେଠିକି, ଯଦି ଆଜି ହେଇପାରିଲା ଭଲ କଥା, ନହେଲେ ନେକ୍ସଟ ବ୍ଲଗ୍ରେ ମୁଁ ଆହୁରି ଡିଟେଲ୍ସରେ କଭର କରିବି। ତ ଏବେ ହେଉଛି ଗାଡ଼ିଟାକୁ ଆମେ ଦେଖିବୁ। ସୋ ଗାଡ଼ିଟା ହେଉଛି ନିଶାନ ଏକ୍ସଟ୍ରାଲ, ଇଟ୍ସ ଲାଇକ୍ ଏସିବି ଆକ୍ଚୁଆଲି। ଇଏ ମେରେ ଯେଉଁ ଦୋସ୍ତ ଇଏ କାଫି ଫ୍ୟାନ୍ ହେ ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା କା, ମେରା ଭିଡ଼ିଓଜ୍ ଦେଖେ, ଇଏ କାଫି ଇନ୍ସପାୟର୍ଡ଼ ହେଇକି ମେ ଭୟା ଏକ ବଡ଼ା ସା ଗାଡ଼ି ଚଲାଙ୍ଗା। ତ ତାର ଚଏସ୍ ହେଉଛି ଗୋଟେ ବଡ଼ ଗାଡ଼ି ଚଲେଇବ, ଆଉ ଦ୍ୟାଟ୍ ଟୁ ସେ ପୁରା ସାଉଥ ଆଫ୍ରିକା ବୁଲିବ। ତ ସିଏ ଏଇଠି 5-7 ବର୍ଷ ଆଗକୁ ରହିବ, ତ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ପ୍ଲାନ୍ ତାର। ତ ସେଥିପାଇଁ ସେ ନିଜେ ଗୋଟେ ଓନର୍ ସାଙ୍ଗରେ ଯାହା ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେଲା, ଯେଉଁଟା ମୁଁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କଲି, ସେ ଗାଡ଼ି ଏବେ ଓନର୍ ଆମକୁ ରଖିଦେଇଯାଇଛି ଟୁ ଚେକ୍ ଦ୍ୟାଟ୍। ମୁଁ ତୁମକୁ ଦେଖିବି ଏକ୍ସଟ୍ରାଲ ଗାଡ଼ିଟା କେମିତି ଦେଖିବାକୁ। ଆଣ୍ଡ ରାଜୀବ, ଏଇଟା କେତେ ପୁରୁଣା, ଆଇ ମିନ୍ ହାଉ କେତେ ସାର୍ ପୁରୁଣା? 2016 ଗାଡ଼ି ଅଛି, 2016ର ଗାଡ଼ି। ଆଉ ମାଇଲେଜ୍ ହେଉଛି ହାଉ ମଚ୍ ମାଇଲେଜ୍? ସୋ ମାଇଲେଜ୍ ହେଉଛି 120,000 ଚାଲିଛି ଆକ୍ଚୁଆଲି, ଗାଡ଼ିଟା 120,000 ଚାଲିଛି। ଆଉ ଦାମ କହୁଛି ଅଲମୋଷ୍ଟ 130,000 ରାଣ୍ଡ, ମାନେ ଧରିନିଅ 4,500-5,00,000 ପାଖାପାଖି ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆକ୍ଚୁଆଲି କଷ୍ଟ ଆକ୍ଚୁଆଲି ସେକେଣ୍ଡ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ଗାଡ଼ିଟା। ବଟ୍ ତୁମକୁ ଗାଡ଼ି ମୁଁ ଦେଖେଇବି, ଗାଡ଼ିର କଣ୍ଡିସନ୍ କେମିତି, ଆଣ୍ଡ ଗାଡ଼ିକୁ ଅଲରେଡ଼ି ଡ୍ରାଇଭ୍ ଆମେ କରିବୁ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆଫ୍ଟର ସମ୍ ଟାଇମ୍। ତ ସେସବୁ ଜିନିଷ ମୁଁ ଦେଖୁଛି, ଏବେ ଗାଡ଼ିଟା ଦେଖ କେମିତି ଦେଖିବାକୁ। ଏବେ ଗାଡ଼ିର ବାହାର ଭ୍ୟୁଟା ତୁମେ ଦେଖିଲ, ଏବେ ମୁଁ ଏବେ ଭିତର ଭ୍ୟୁଟା ଦେଖିବି। ତ ଲେଟ୍ ମି ଗୋ ଆଣ୍ଡ ସୋ ୟୁ ଦ ଇନ୍ସାଇଡ୍ ଅଫ୍ ଦ କାର୍, ଆଇ ମିନ୍ ଦ ଏସୟୁଭି, ୱିଚ୍ ଇଜ୍ ରିଏଲି ଭେରି ବ୍ୟୁଟିଫୁଲ୍, ଭେରି ନିଟ୍ ଆଣ୍ଡ କ୍ଲିନ୍। ମୁଁ ତ ଇମ୍ପ୍ରେସ୍ ହେଇଗଲି ଗାଡ଼ିକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରେ ଦେଖିକି। ସୋ ଦେଖିବା ବି ଭିତର ଗାଡ଼ିଟା କେମିତି। ଅଟୋମେଟିକ୍ କାର୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି, ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସି ଇଟ୍ସ ଆନ୍ ଅଟୋମେଟିକ୍ ଗିୟର୍ ଏସି, ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ସିଟ୍ ଫିଟ୍, ସବୁ ନିଟ୍ ଆଣ୍ଡ କ୍ଲିନ୍। ଭଲ ଗାଡ଼ି, ମାନେ ଆଜ୍ ଅଫ୍ ନ ଗାଡ଼ିଟା ମୋତେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗିଲା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ତା'ର କନ୍ସୋଲ୍ ଛଡ଼ା ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଦେଖାହେଉଛି। ସୋ ଗାଡ଼ିଟା କେମିତି ଆଗକୁ ଚାଲିବ ଆଇ ଡୋଣ୍ଟ ନୋ, ବଟ୍ ଆଇ ଥିଙ୍କ୍ ଇଟ୍ ସୁଡ୍ ବି ଗୋଇଙ୍ଗ ୱେଲ୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି। ଆଚ୍ଛା ରାଜୀବ, ଏକ ଚିଜ ବତାଇଏ, ଆପ ଅଭି ଇସ୍ ଗାଡ଼ି ମେ ବୈଠେ, आपको फर्स्ट फीलिंग क्या हो रहा है? मतलब पहली बार निशान एक्सट्रल, जो मैं भी पहली बार इस गाड़ी में बैठ रहा हूँ, तो आपका फीलिंग कैसा है इस गाड़ी में बैठने के बाद? हाउ यू फील अबाउट दिस कार? फर्स्ट ऑफ ऑल फील बहुत अच्छा लगता है, खुद का गाड़ी का अलग ही बात है एक। एंड बड़ा गाड़ी में सीट कम्फर्ट बहुत ज्यादा रहता है, गाड़ी मतलब हेवी है लेकिन बैठ के आराम रहता है। एंड व्हाइल ड्राइविंग इट्स इज ऑसम व्यू एक्चुअली एक्सपीरियंस व्हाइल ड्राइविंग द एसयूवी। सो देखो एक चीज है कि यहाँ पे देखो लोग भी मतलब देखिए साउथ अफ्रीका में हाँ बहुत सारे कंसर्न्स है, बहुत कुछ हम लोग मतलब टेक केयर करते हैं बिफोर वी गो एंड बाई ए कार। तो ओनर से तो थोड़ा सा मतलब मैं सब कुछ वीडियो में नहीं बोल सकता कि कौन सा ओनर कैसा चॉइस करना है, तो वो अलग कहानी है। बट आई एम सेइंग कि ओनर ने जो उन्होंने से उन्होंने अभी बात किया, दे आर गोइंग टू बाई द कार नाउ, ही इज ऑलरेडी ऑलमोस्ट फाइनलाइज द कार, मतलब जो एसयूवी है। तो ओनर काफ़ी बढ़िया पर्सन है, वो भी हम लोगों को देखा भाई हम लोग कॉर्पोरेट लेवल से आए हैं, तो उनका भी कॉन्फिडेंस है कि हम लोग कोई बदमाशी नहीं कर रहे हैं। तो उन्होंने गाड़ी को एकदम खुला छोड़ के हमको चला गया, उनका एक शॉप है इधर, मतलब ही इज़ ए बिजनेस मैन ऑल्सो हैविंग हिज ओन बिजनेस। तो उन्होंने अपना गाड़ी को हमको दे के गया कि आप लोग बात करके शूट कर सकते हो, देर इज़ नो प्रॉब्लम। तो एक ट्रस्ट है, मतलब यहाँ पे आपको अच्छा चीज़ मिलेगा, बढ़िया सामान मिलेगा। और बाकी चीज़ है कि हाँ
हमेशा मतलब देखिए आप सेकेंड हैंड ही गाड़ी ले रहे हो, मैं भी सेकेंड हैंड गाड़ी चला रहा हूँ काफ़ी साल से, आई हैव नो प्रॉब्लम एक्चुअली। नॉर्मली यहाँ पे मतलब बहुत सारे डीलर के भी दुकान है, वहाँ पे भी आप अपना गाड़ी खरीद सकते हो। वो मैं दूसरा वीडियो में कवर करूँगा कैसे कैसे डीलर से कैसे कैसे गाड़ी बेचते हैं। नॉर्मली कौन है कि गाड़ी का कॉस्ट है डीलर गाड़ी टा होची ऑलमोस्ट 15-20,000 ऑलवेज मोर फ्रॉम द ओनर एक्चुअली, कहीं ओनर टू से मैंने अधिक पैसा टिके ऐड करके से बिकती टू गेट दैट प्रॉफिट। सो नॉर्मली फ्रॉम ओनर जदि आम किनिबा गाड़ी देन इट इज वेरी प्रॉफिटेबल, वेयर एज डीलर सेफ रहे कहीं ना गोटे ओनर को आम तुम किण गाड़ी तुम जाणी न किसी कर ये ओनर जी ये हूँ आग से 130,000 आन मैंने धरन 4.5 लाख टाँग 5 लाख टाँग नब 5 लाख टाँग आम दबू ताने आम गोटे EFT ट्रांसफर करा पड़ो जमी तुम इंडिया NFT EFT ट्रांसफर करा पड़ो आप गोटे EFT ट्रांसफर कले लगे आटलिस्ट 2 दिन पाखे पहुँचा भावि ना 2 दिन से गायब हो गला जी टाँग नहीं तेल कौन कर रिस्क अच्छी मुझ कहूनी जो रिस्क ना रिस्क अच्छी कि जेहेतु मुझे एक्सपीरियंस अच्छी कैपटाउन में काफ़ी वर्ष रहीगली तो मुझे देख ली ओनरटा किए से कौटे रोच मो सान भाई भाया मो कलिकटा हे ताकू हेल्प कली तो मुझे कहली किसी टेनसन ना तू टाटा ट्रांसफर करे बट ये रिस्क रही कल सकाल से गायब हो गए आम किसी करूँ से रिस्कटा अच्छे तुम डायरेक्ट ओनर तो किणुच तो ओनर किणिया पूर्व बहुत बहुत गुट जिन मैंने आमको चेक कराया पड़े डिलर ये बहुत डिलर अच्छे देर लट्स एंड लट्स अफ डिलर कार्स आर देयर starting from small to big dealers you can buy any sort of car in this African market to mane apanku Lamborghini Porsche bhi second hand gaadi mil jibo and it is quite cheap mane tame jodi jodi mane tame 30 lakh tanga ra jodi kharcha kariyar achi tampe takat achi ki 20 lakh tanga you can even go for a Lamborghini you can get it here also and se gaadi ra quality bhi same thiye emiti nai je se gaadi ra mane maja nai so all that I'm trying to say there are certain challenges tike risk achi आमे किणु आमती चले एंड माने सेकेंड हैंड गाड़ी बिजनेस मोस्ट ऑफ द टाइम माने एकदम समस्ते सेकेंड हैंड गाड़ी चलाती क्या नुआ गाड़ी फायदा नहीं लोकटी गाड़ी बहुत चेंज करती सो यू गेट ए वेरी गुड क्वालिटी कार फ्रॉम आई मीन इन साउथ अफ्रीका स्पेशल इन केप टाउन एंड ऑल्सो आई मीन द रोड्स आर सो गुड हियर रोड्स आर मतलब इतना मक्खन जैसा रोड है आपका गाड़ी का उतना इम्पैक्ट नहीं होता अनटिल यस राजीव का मतलब एक ही चीज़ है कि SUV चला रहा है तो SUV नॉर्मली लोग थोड़ा ऑफ रोडिंग में जाते हैं आप यहाँ पे बहुत सारे माउंटेन के जगह है बहुत सारे यू नो दिस गेम रिजर्व्स आर देयर जहाँ पे कि लोग टेंटिंग मतलब टेंट वेंट वो सब करने के लिए जाते हैं तो उस जगह पे काफ़ी चलता है गाड़ी तो अभी पता नहीं ये गाड़ी का कितना चला है हमको भी पता नहीं वी कांट नो इवन ऑल्सो बट मैं थोड़ा देर के लिए बैठा था इस गाड़ी में जब ओनर के साथ थोड़ा बातचीत हो रहा था उन्होंने मेरे को जस्ट 5-6 किलोमीटर घुमा के दैट टाइम आई डिडंट रिकॉर्ड बिकॉज मैं श्योर नहीं था कि इफ दैट ओनर विल कम्फर्टेबल इफ आई एम गोइंग टू शूट तो उसके बाद जब उसके साथ अच्छा रिलेशन थोड़ा बन गया देन ही अलाउड मी टू शूट एक्चुअली तो नॉर्मली यहाँ पे थोड़ा प्राइवेसी का भी बहुत चीज़ मतलब मैटर करता है वी नॉर्मली डोंट शू विदाउट देयर परमिशन एक्चुअली तो उन्होंने अभी मेरे साथ बातचीत करने के बाद वी केम वेरी इंप्रेस्ड एंड गिवन द कार तो मेरे को गाड़ी बैठने में राजीव मेरे को काफी अच्छा लगा आई रियली लाइक्ड एंड राजीव इज ऑल्सो वेरी रिलैक्स्ड क्योंकि ऊपर काफी टेंशन में था और राजीव ने और एक भी चीज़ किया उसने क्या किया यहाँ पे एक लोकल मैकेनिक को हायर किया मतलब इज अ वेरी इंटेलिजेंट गाय एक्चुअली टेलिंग टू यू आई नेवर डिड दिस मैं डायरेक्टली डीलर से खरीद ला था मेरा 2 गाड़ी मैं खरीद चुका हूँ इनके मतलब केप टाउन में तो मैंने डायरेक्ट डीलर से लिया था मेरे को कोई टेंशन नहीं था बट ये बंदा ने पूरा सीधा ओनर से बात किया ही डिड इज एवरीथिंग आई डिडंट टाइप एनीथिंग एक्चुअली पर मेरे को कुछ कुछ चीज़ बोला मैं बोला तुम ये सब चीज़ चेक करना जो मैं अभी तुमको कवर करने वाला हूँ एक गाड़ी खरीदने से पहले तुमको कौन सा बेसिक चीज़ चेक करना है मतलब यहाँ पे स्पेशल इन केप टाउन में अगर तुम खरीदते हो तो मैं भी किसी से सीखा है मैं ये चीज़ आप लोगों को इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ कौन सा चीज़ आपको कवर करना है तो राजीव ने जब ये गाड़ी देखा चला तो ही वॉज ऑल राइट ही वॉज एवरी गुड तो अभी शायद वो ओनर आ गया ओनर को गाड़ी लेना मैं अभी क्विक लाइक बी रोल शॉट ले लेता हूँ मैं फिर आपको दिखाता हूँ गाड़ी का चेकिंग कैसे करना है गाड़ी टा पूरा मुझे देखी पाल क्या ओनर जेता घर को जीव ही हैज़ टू पिक हिज वाइफ एक्चुअली सी मतलब कहला तो आज आ गाड़ी टा पूरा कवर कर पाली तो ट्रांजाक्शन टा नेक्स्ट विक ही हम पेमेंट टा आग हम नेक्स्ट विक जोटा 2 दिन लगे से ट्रांजाक्शन टा पर गाड़ी टा हूँ आसब मानने राजीव विल टेक दैट कार फ्रॉम दिस ओनर तो से मुझे गाड़ी प्रॉपर केमी गोटे गाड़ी किणवा पूर्व कौन कौन जिनस बेसिक चेक्स गुड़ा कराए मुझे आई विल कवर इन दैट वीडियो आज हो पारानी कहीं इट टेक्स लॉट ऑफ टाइम एक्चुअली टू डू दस माइन्यूट डिटेल्स व्हिच आई एक्सपीरियंस्ड व्हिच आई लर्नड इन केप टाउन हाउ टू सिलेक्ट ए कार बिफोर यू बाय बेसिक थिंग्स गुड़ाक कह जो मैंने केप टाउन नुआ आसवा साउथ नुआ आसने वीडियो को फॉलो करपर एंड दे कैन डू दिस बेसिक चेक्स
ହାଲାକି ସବୁ ଜିନିଷ ପସିବୁଲ୍ ନୁହେଁ ଫ୍ରମ୍ ଏ ନର୍ମାଲ୍ ପର୍ସନ୍। ହାଲାକି ରାଜୀବ ତ ଏଠି ଗୋଟେ ମେକାନିକ୍କୁ ଆଣିକି ସେ ଟେଷ୍ଟ କଲା ୱିଚ୍ ହି ହେଜ୍ ସ୍ପେଣ୍ଡ ଅଲମୋଷ୍ଟ ଆଇ କ୍ୟାନ୍ ସି ଇଣ୍ଡିଆନ୍ କରେନ୍ସି 10,000 ରୁପିଜ୍ ଆକ୍ଚୁଲି ହି ହେଜ୍ ଗିଭେନ୍ ଏ ପ୍ରପର୍ ରିପୋର୍ଟ। ଏଠି ଏଜେନ୍ସିଜ୍ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ତୁମର ଗାଡ଼ି କିଣିବା ପୂର୍ବରୁ ନର୍ମାଲି କବିକି ଓନର ରାଜି ବି ହୁଅନ୍ତିନି, ବିନ୍ ଦିସ୍ ଓନର ୱାଜ୍ ନଟ୍ ଏଗ୍ରି ଆକ୍ଚୁଲି ଫର୍ ଏକ୍ସଟର୍ନାଲ ୟୁ ନୋ ଚେକ୍, ବଟ୍ ଫାଇନାଲି ଏଗ୍ରିଡ୍ ଆଣ୍ଡ ଇଜ୍ ଏ ନାଇସ୍ ଜେଣ୍ଟଲମ୍ୟାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଆଇ ଫାଉଣ୍ଡ ଦଟ୍ ହି ଇଜ୍ ଏ ନାଇସ୍ ଜେଣ୍ଟଲମ୍ୟାନ୍। ସୋ ଟିକେ ନେଗୋସିଏସନ୍ ହୁଏ ବଟ୍ ଥିଙ୍ଗସ୍ ଗୋଜ୍ ୱେଲ୍ ଆକ୍ଚୁଲି। ତ ଷ୍ଟେ ଟ୍ୟୁନ୍, ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ ମୁଁ ଦେଖେଇବି ଗୋଟେ ଗାଡ଼ିଟା ଯେତେବେଳେ ଗାଡ଼ିଟା ୱାନ୍ସ ଆସିଯିବ ମୁଁ ତୁମକୁ କହିଛି କେଉଁ କେଉଁ ଏରିଆରାକ ନର୍ମାଲି ଗୋଟେ ଚେକ୍ କରାଯାଏ, ସେତେବେଳେ ମୁଁ ସେ ଗାଡ଼ିଟାକୁ କଭର୍ କଲାବେଳେ ଆଇ ୱିଲ୍ ଚେକ୍ ୟୁ, ଆଇ ମିନ୍ ଆଇ ୱିଲ୍ ଗିଭ୍ ୟୁ ଦ ଡିଟେଲ୍ସ ଇନ୍ ଦାଟ୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ। ଓକେ, ଆଜି ଆଉ ହେଇପାରିଲାନି, ନେକ୍ସଟ ୱିକ୍ରେ ଟଙ୍କାଟା ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହେଲେ ହେବ। ଆଇ ମୁଁ ନେକ୍ସଟ ୱିକ୍ରେ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିବି ଯେ କେମିତି ଗାଡ଼ିଟା ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହୁଏ ଆକ୍ଚୁଲି। ସେଇଟା ଆଜି ତ ଅଫିସରେ ହେଇପାରିଲାନି, ଆଜି ମୁଁ ପ୍ଲାନ୍ ଥିଲା ଏଇଟା ବ୍ଲଗିଂରେ କଭର୍ କରିବା ପାଇଁ, ବଟ୍ ନେକ୍ସଟ ୱିକ୍ରେ ମୁଁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିବି ଯେ ଗାଡ଼ିଟା କେମିତି ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍ ହୁଏ, କ'ଣ ପେପର୍ ସାଇନ୍ ହୁଏ, କ'ଣ କ'ଣ ରୁଲ୍ସ ଦରକାର ହୁଏ ବିଫୋର୍ ୟୁ ବିଫୋର୍ ଦ ଓନରସିପ୍ ଟ୍ରାନ୍ସଫର୍। ସେଇଟା ମୁଁ ନେକ୍ସଟ ୱିକ୍ ଆପଣଙ୍କୁ ଏକ୍ସପ୍ଲେନ୍ କରିବି ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓ। ଓକେ, ଟିଲ୍ ଦେନ୍ ଷ୍ଟେ ଟ୍ୟୁନ୍, ଟେକ୍ କେୟାର୍, ବାଏ ବାଏ।